मारुति सुजुकी अर्टिगा। कस्टमर जी का कंप्लेन है कि कार स्टार्ट नहीं हो रही है। तो सबसे पहले मैं चेक कर लेता हूँ कार स्टार्ट क्यों नहीं हो रही है। मारुति सुजुकी अर्टिगा, इसमें कस्टमर जी का कंप्लेन है कि वो कार स्टार्ट करते हैं तो कार स्टार्ट नहीं होती है। मैंने चाबी लगाया है, इग्निशन ऑफ कर लेता हूँ, इग्निशन ऑन किया। अब मैं सेल्फ लगाऊंगा। देखिए क्रैंकिंग हो रही है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। क्यों स्टार्ट नहीं हो रही है? क्योंकि ये चाबी का लाइट ब्लिंक कर रहा है और सीएनजी का भी लाइट ब्लिंक कर रहा है। सीएनजी तो खैर स्टार्ट होने के बाद कन्वर्ट हो जाएगा तो सही हो जाएगा, पर ये चाबी का लाइट ब्लिंक नहीं करना चाहिए। मैं इग्निशन ऑफ कर लेता हूँ और चाबी निकाल लेता हूँ। ये देखिए, ये कार की चाबी है। अब मैं दूसरा चाबी लगाता हूँ। ये भी अर्टिगा का है और ये भी अर्टिगा का है। ये दूसरा चाबी बनाया हुआ है। अब मैं चाबी को लगा लेता हूँ। इग्निशन ऑन किया मैंने, देख सकते हैं की का लाइट ब्लिंक होना बंद हो गया। ऑफ किया, ऑन किया, की का लाइट आया और फिर चला गया। अब मैं सेल्फ लगाता हूँ। कार हमारी हो गई स्टार्ट। कार स्टार्ट है, रेस भी हो रही है, हाफ टैंक फ्यूल भी है, सीएनजी में कन्वर्ट हो गया। सीएनजी का लाइट ब्लिंक होना बंद हो गया और फिर से हम कार को बंद करेंगे। कार को मैंने बंद किया, चाबी निकाल लिया। ये देख सकते हैं यही वाली चाबी है और ये दूसरी जो चाबी है इसमें फॉल्ट है, तो इस चाबी को रिपेयर कराएंगे और इसको कोडिंग करना पड़ेगा। और ये वाली चाबी सही है, तो इससे मैं एक बार और स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये हुआ इग्निशन ऑन, इमोबिलाइजर का लाइट ब्लिंक करना बंद कर दिया। उसको सिक्योरिटी लाइट भी बोलते हैं और की लाइट भी बोलते हैं। और मैं सेल्फ लगाता हूँ, कार हुई हमारी स्टार्ट। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।